हेलो गाइस, तो सभी को सुबह की राम राम। तो अपने पास आई है स्प्लेंडर 2025 मॉडल। कस्टमर बोल रहा है इसमें आवाज़ ज़्यादा आ रही है, तो ये किस चीज़ की आवाज़ है मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों, बताता हूं। इस वीडियो में बने रहिए दोस्तों। अपन इसका टाइमिंग का नट खोल दिया, टॉप प्लेट का। अब करते हैं इसकी टैपट सेट। जो ये ऐड में आवाज़ बन जाती है दोस्तों, ये गर्म होकर लूज़ हो जाती हैं, तो इनको करते हैं आप सेट। देखो दोस्तों, ये अपन यहाँ ठनवा पाना लेकर टैपट कूलर लेकर इनको करते हैं अच्छे से टाइट। इनको टाइट कर कर फिर हो जाएगी इसकी एक नंबर की आवाज़। तो दोस्तों, घबराने की कोई बात नहीं है। आपकी गाड़ी में आवाज़ हो रही है तो आप मैकेनिक के पास जाओ, उसको बोलो टैपट सेट करें, तो आपकी गाड़ी की आवाज़ एक नंबर की हो जाएगी दोस्तों। पेज को फॉलो, लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। ये होती है दोस्तों